तो आज मैं उबालने लगी हूँ अंडे। तो सबसे पहले लेना है कढ़ाई में पानी, उसके बाद लेना है इसके अंदर अंडे। इसके बाद मैं जला लूँगी गैस, इस पर रख दूँगी मैं उबालने के लिए। इसे मैंने यहाँ पे रख दी। इसे ढकना नहीं है, अगर ढक देंगे तो ये जो अंडा है ना ये फूट जाता है, तो मैंने ढकना नहीं है इसे। ठंडी का मौसम है, पता ही है बच्चों को अंडे ऐसे बहुत पसंद होते हैं, तो मैं सोची चल बच्चे के लिए अंडे उबाल लेती हूँ।